जय हिंद दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे मेडिकल जनरल ज्ञान चैनल में। जैसा कि आप सभी लोगों को पता ही है कि हम हमारे मेडिकल जनरल ज्ञान चैनल द्वारा आप सभी लोगों को मेडिसिन यानी कि दवाइयों की सामान्य जानकारी देते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले जो दोस्त हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं उन सभी दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि हमारे मेडिकल जनरल ज्ञान चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली नेक्स्ट मेडिसिन यानी कि दवाइयों की वीडियो आप सभी लोगों तक आसानी से पहुंच सके। तो चलो दोस्तों, वीडियो को करते हैं स्टार्ट। झंडू आयुर्वेदिक कफ सिरप सभी प्रकार की खांसी के लिए फायदेमंद है। 16 आयुर्वेदिक तत्वों से बना है झंडू आयुर्वेदिक कफ सिरप। इससे तुरंत और लंबी राहत, बिना सुस्ती राहत। झंडू आयुर्वेदिक कफ सिरप के इस्तेमाल की बात करें तो दिन में 2 बार से इस्तेमाल कर सकते हैं, पर आप अपने डॉक्टर की सलाह अनुसार झंडू कफ सिरप का इस्तेमाल करें। दोस्तों, मेडिकल जनरल ज्ञान चैनल द्वारा दिखाई जाने वाली मेडिसिन यानी कि दवाइयों की तमाम वीडियो आप सभी लोगों के सामान्य ज्ञान के लिए है, यानी कि सामान्य जानकारी के लिए है। इस मेडिकल जनरल चैनल द्वारा हम किसी भी कंपनी का प्रचार, एडवर्टाइजमेंट नहीं करते हैं। और सबसे ज़रूरी बात दोस्तों, किसी भी मेडिसिन यानी कि दवाइयों को लेने से पहले आप एक बार अपने डॉक्टर की सलाह अवश्य लें। वीडियो अच्छी लगी है दोस्तों तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।